मैं तो उत्थे पानी पीने भी आंदे होने कुंडे कोल। मिल जूगा तेनू कोई ना देखी सानू ही भजाने पैने आ पर खाली कराना पैना एरिया पहला गुरमू ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਕਰਨਾ ਆਪਾਂ 버ਗਰ ਖਿਲਾ ਕੇ ਖਾਲੀ ਪੇਟ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਬਾਈ ਨੇ ਸ਼ਿਕਾਰ ਬਣ ਜਾਣਾ ਆਪਾਂ ਮੂਰੇ ਕਰ ਦੇਣਾ ਛੱਡ ਦੇਣਾ ਬਾਈ ਫਿਰ ਖੁੱਲਾ ਛੱਡ ਦੇਣਾ ਹਾਂ ਜੈਕਟ ਪਵਾ ਕੇ ਕਿ ਬਿਨਾ ਜੈਕਟ ਤੋਂ ਜੈਕਟ ਤਾਂ ਪੜ ਜਾਣੀ ਫਿਰ ਜੈਕਟ ਕਿਹਾ ਆਪਾਂ ਸਾਰੀ ਲਵਾ ਲੈਣੇ ਐਂ ਬਾਈ ਨੂੰ ਜਾਨਵਰ ਤਾਂ ਹੀ ਭੱਜੂਗੇ ਨਾ ਦੇਖ ਉਹ ਗੁਰਮੁਖ ਬਾਈ ਓ ਬਾਈ मैंने कहना है भी ठीक है कोई चक्कर नहीं डिलीट ही करनी है ਆਪਾਂ डिलीट ही करनी ये सच्ची भाई जंगल वाला सीन है ना डिलीट नहीं करनी कोई वैसे ही कह रहा मैं ये गाला गुला होंगे बीप कर देंगे उत्थे तू ये ज़्यादा दूर है मैं कहता 5-6 किलोमीटर छेती मुड़ना पैना और रस्ते में हनेरा हो गया किते भुख लगी भाई नूं बहुत मैं ढिड वाली गल पुछी थी भाई ये बहुत दूर पै गया यार 5-10 मिनट तो हो गए तुरदे नूं बाकी देखो यार कितना दूर है पर व्यू कैंट है भाई देखो जाग पे अंदरला ओ देख सांड जाग पे ओदा सांड जट कोच साहब हुण आप मूरे होए ने हाँ आ तू कोच साहब लो हुण पहुंचने वाले जी सी उतराई आ गई। हाँ जी हाँ जी खैर वाले बंदे जिथे भी देखो उत्थे पहुंच ही जाते ये वधिया बोलिया सी एक्साइटमेंट हाँ जी हाँ जी ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਖੱਬੇ ਪਾਸੇ अच्छा इधर ही है वो सामने कोई पक्षी है तो मैं कहता वाह जी ओ वाह जी वाह सिरा भाई मजा आ गया भाई यार क्या लोकेशन है यार सिरा ब्रो सिरा रास्ता थोड़ा खतरनाक है बहुत भाई बहुत बढ़िया यार स्वाद आ गया ओ सारी उतर गई भाई थकाना